सक्रिय मौसुमी वायु प्रभाव में राज्य में वर्षा सूचना रखिला पाणीपाग केन्द्र। आहरी 24 घंटा राज्य में प्रबल वर्षिब। उत्तर ओडिशा सह पश्चिम ओडिशा को वर्षा नहीं जारी है सतर्क सूचना। 24 घंटे प्रबल वर्षा नहीं सूचना रखिला विभाग। लघुचाप प्रभाव में सारा राज्य में वर्षा जारी रही बेले आहरी 24 घंटा राज्य में वर्षार सूचना रही। पाणीपाग विभाग सूचना कहूँ राज्य में गत 48 घंटा धरी मौसुमी अत्यधिक सक्रिय होती जहाँकि दैनिक हाराहारी वर्षा ठारू 4 गुणा किंबा ताठू अधिक वर्षा देखा मिलूँ। तेज जून मासरे 47% नियंटिया वर्षा भरण कर मौसुमी वर्षा 1 रु जुलाई 6 सुधा राज्य में 323.4 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होती जहाँकि स्वाभाविक वर्षा ठारू 265.8 मिलीमीटर तुलन में 22% अधिक वर्षा रेकर्ड कर विभाग पक्षर सूचना दी जाएगी। यार प्रभाव जो आहरी 24 घंटा राज्य में प्रबल वर्षा हो। अधिकांश जिला को वर्षा सूचना रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेज जानतु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट। पश्चिम ओडिशार केउ सब जिला को अति प्रबल वर्षा सतर्क रहा कहगला। यह सृष्ट लघुचाप क्षेत्र ओडिशा अतिक्रम करने पर एवं केउठी रही केउ आड़ को गति करुच्ची। यार प्रभाव जो ओडिशा रे आउ केते दिन पर्यंत वर्षा लागी रहिबो सेने पाणीपाग विभाग कौन नुआ रिपोर्ट जारी है आसतु जानिबा। ता पूर्व वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, फेसबुक रे देखले पेज को फॉलो, लाइक, शेयर, कमेंट सहित आपण माने केउ अंचल वीडियो देखछन्ती निश्चय कमेंट बॉक्स रे जणातु। तो भारतीय पाणीपाग विभाग मिलता सूचना कहूँ राज्य उपर सक्रिय थिबा लघुचाप क्षेत्र एवं ओडिशा अतिक्रम करी उत्तर छत्तीसगढ़ एवं संलग्न दक्षिण पूर्व उत्तर प्रदेश और उत्तर पूर्व मध्य प्रदेश अंचल में सृष्टि होइथिबा अवपात क्षेत्र गत 6 घंटा धरी प्राय समान स्थान में अवस्थित थिबा नै पाणीपाग केन्द्र सूचना रही। तेज 6 जुलाई राति 11:30 समय सुधा अवपातर केन्द्रटी 23.8 डिग्री उत्तर अक्षांश एवं 82.7 डिग्री पूर्व द्राघिमांश निकट में थिला। सृष्ट अवपात क्षेत्रटी एवं छत्तीसगढ़ अंबिकापुर ठारू प्राय 90 किलोमीटर उत्तर पश्चिम दिगरे रही बेले यह उत्तर प्रदेश सीधी ठारू 110 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में केन्द्रीभूत रही और मध्य प्रदेश उमरिया ठारू 190 किलोमीटर पूर्व में केन्द्रीभूत थिबा नै सूचना रखिछि पाणीपाग विभाग। ता सहित मध्य प्रदेश सतना ठारू 210 किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व में सक्रिय रही जहाँकि परवर्ती 12 घंटा मध्य यह अवपात उत्तर पश्चिम दिग को गति करी उत्तर छत्तीसगढ़ और पूर्व मध्य प्रदेश दे अग्रसर होबार संभावना रही। यही समय स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र में परिणत होब अवपात क्षेत्र और परवर्ती समय यह दुर्बल हुई लघुचापर संभावना थिबा पाणीपाग केन्द्र सूचना रही। यार प्रभाव जो राज्य में आगामी 24 घंटा प्रबल वर्षार संभावना थिबा पाणीपाग केन्द्र सूचना रखा जायछि। कोहला पाग साग को पवन बेग वृद्धि पाइबा नै मध्य सूचना दैछि विभाग। सर्वाधिक वर्षा आज पश्चिम ओडिशा रे देखा मिलिबो। उत्तर ओडिशा समेत दक्षिण आभ्यंतर तथा पश्चिम ओडिशार केतेक स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा रहिबार सूचना विभाग। सर्वाधिक वर्षा नुआपड़ा, बलांगीर, बरगढ़ सह सोनपुर, संबलपुर, देवगढ़, सुंदरगढ़ और झारसुगुड़ा जिले में वर्षा संभावना थिबा पाणीपाग केन्द्र सूचना रखा जायछि। या सहित नवरंगपुर, कलाहांडी, कंधमाल, बौद्ध, अनुगुल, केउझर और मयूरभंज जिले में वर्षा सूचना रखिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। ए समस्त जिला मानकरे 7 रु 11 सेंटीमीटर बा 12 रु 20 सेंटीमीटर मध्य केतेक स्थान में वर्षा हेबा सह अधिकांश स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा लागि रहिबा नै पाणीपाग केन्द्र सूचना रखा जायछि। एपटे आगामी 24 घंटा 7 बा 8 तारिख मध्य राज्यर 2टी जिला को प्रबल वर्षा रखा जायछि। 7 रु 11 सेंटीमीटर वर्षा नै सूचना रखिछि विभाग। सर्वाधिक वर्षा उत्तर ओडिशा रे देखा मिलिबो। मयूरभंज और केउझर जिला को प्रबल वर्षा नै सूचना रखिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र।